अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। कैसे हैं आप सब लोग? होम स्टाइल कुकिंग में आपको वेलकम करती हूँ। और आज आपके लिए बच्चों के लंच बॉक्स के लिए एक हेल्दी सी रेसिपी लेके आई हूँ, जो बहुत हेल्दी बनती है और जो बहुत यूज़फुल भी है। अगर आप भी ट्राई करेंगे तो आपको भी अच्छी लगेगी। तो यहाँ पे मैंने होममेड चीज़ ली थी जो मैंने बनाई थी, और उसको मैंने क्रश करके रख लिया है, और साथ में अदरक लिया है, और सॉरी लहसुन लिया है, और साथ में मैंने धनिया ले लिया थोड़ा सा, और यहाँ पे मैंने बटर डाल लिया है। और ये भी होममेड बटर है जो मैंने रेसिपी आपको दी थी। होममेड बटर डाली है मैंने, जितना आपको रिक्वायर्ड हो आप ले लें। मुझे जितना रिक्वायर्ड था मैंने मेरे ख़्याल 2 जो है ना टेबल स्पून वो बड़े लिए हैं, और उसको मैंने डाल लिया। थोड़ा सा इसको मेल्ट करूँगी, और इसमें जो मैंने गार्लिक चॉप करके रखा हुआ था ना वो मैं डालूँगी इसमें। तो आप चॉप भी कर सकते हैं और पेस्ट भी ले सकते हैं। तो मैंने चॉप करके लिया है, ज़्यादा अच्छा लगता है, और वैसे भी ये बहुत हेल्पफुल नाश्ता है अगर आप इसको ब्रेकफास्ट में यूज़ करें तो बटर में मैंने और जो गार्लिक था वो जो था ना उसको हल्का सा मैंने फ्राई किया है, ज़्यादा ब्राउन कलर नहीं करना है। तो ये मैंने कटोरी में डाल के रख लिया। अब ये चीज़ और ये जो गार्लिक है ना मैंने देसी इसमें सॉरी बटर में डाल के फ्राई किया है। तो इसको मैं ब्रेड के ऊपर लगाऊंगी। तो मैं ऐसे डायरेक्ट लगा के बनाती हूँ। वैसे ज़्यादातर ये ब्रेड ना पहले बटर के साथ इसको टोस्ट करते हैं एक साइड से, और फिर उसी साइड पे जहाँ पे टोस्ट किया होता है ना उसके ऊपर हम ये बटर और जो गार्लिक है ना इसका पेस्ट लगाते हैं, और साथ में चीज़ लगाते हैं, धनिया थोड़ा सा इसको कलरफुल करने के लिए, और इसमें नमक और जो क्रश चिली है ना वो लगा देते हैं, तो चिली फ्लेक्स। तो फिर वो ज़्यादा अच्छी लगती हैं। तो मेरे मतलब ये है कि बच्चे इनको ऐसे पसंद करते हैं, तो मैंने इसलिए ऐसे बना दिया। वैसे सही रेसिपी वही है। तो चलें, जैसे आपको पसंद हो आप भी बना सकते हैं। तो मैंने सारे स्लाइसेस पे ना ऐसे लगा के तो अब इनको टोस्ट कर रही हूँ। तो एक ही मैंने ना टोस्ट करने लगी थी, मैंने कहा चलो बच्चों को ना ऐसे भी करके देती हूँ तो देखते हैं क्या बनता है। तो पर वो बनाती वैसे ही हूँ ना, तो वो फिर मैं भूल गई। तो जो टोस्ट करनी है ना उसके ऊपर हमने फिर ये सारा कुछ स्प्रेड करना है। तो मैंने वो टोस्ट तो कर लिया, पर उसको फिर हमने नीचे वाली साइड पे मैंने रख दिया। जल्दी में थी, सुबह लंच में बच्चों को बना के दिया था मैंने। तो बस ये मेरे से थोड़ी सी मिस्टेक हो रही है। यहाँ पे देखिए मैं देख भी रही हूँ, और फिर मैंने वो आधी साइड पे इसको स्प्रेड कर दिया। तो चले जी, इनको सारा हमने ये बटर वाला बटर और जो गार्लिक का फ्राई किया था हमने वो लगा दिया। इसके ऊपर चीज़ भी लगा दी, नमक थोड़ा सा, और थोड़ी सी चिली फ्लेक्स, और सब्ज़ धनिया जो है ना वो थोड़ा थोड़ा लगा देना है। तो चीज़ आप ज़्यादा स्प्रेड करेंगे ना तो बहुत अच्छा सा इसका यमी सा लुक आएगा, और टेस्ट भी लगेगा। बच्चे वो खाते हैं बड़े शौक से, और वैसे भी हेल्दी है, घर मतलब दूध के साथ बनती है तो बहुत अच्छी होती है। तो मैंने होममेड यूज़ की है, तो बहुत ज़बरदस्त लगती है। बच्चे बड़े शौक से खाते हैं चीज़ वाली कोई भी चीज़ आप बना लेना। तो ये डाल के ना इनको मैंने कवर कर दिया था तकरीबन 2 मिनट, 2 से 3 मिनट लगेंगे, ज़्यादा नहीं। और बिल्कुल स्लो फ्लेम पे रखना है, क्योंकि मैं इसको बना रही हूँ चूल्हे पे, तो बहुत स्लो फ्लेम पे रखेंगे। और फ्राई पैन पहले बिल्कुल ठंडा रखूँगी मैं। तो अगर ज़्यादा करेंगे फिर हार्ड होते ना, ये बिल्कुल क्रिस्पी बहुत ज़्यादा हो जाए, खाई नहीं जाएगी। तो लंच बॉक्स में फिर ज़्यादा बच्चों के लिए ख़राब हो जाएगी। तो ओवन में बनाएंगे तो फिर तो इतना मसला नहीं होगा। तो जस्ट 2 मिनट में ये बिल्कुल रेडी हो जाती है, और बहुत जल्दी बनने वाला ये लंच बॉक्स है। क्विक आप बना कर ना तो बच्चों को सुबह दे सकते हैं। और वैसे भी ये हमारी हेल्थ के लिए भी बहुत अच्छा है, गार्लिक जो होता है, और चीज़ भी, और साथ में बटर भी। तो यहाँ पे मेरी गार्लिक ब्रेड अच्छी सी तैयार हो गई है। तो आप भी ज़रूर ट्राई करिएगा इसको, और कैसी लगी आपको मेरी रेसिपी ज़रूर बताइएगा। अगर मेरी वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, और शेयर भी कीजिए अपने प्यारों के साथ, और मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करें। और मुझे दे इजाज़त, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ। अपना और अपने प्यारों का रखिएगा ख्याल। अल्लाह हाफिज़।